कई बार जब वो स्कूल गए तो स्कूल में वो भरना पड़ता है कि रिलीजन क्या है तो जब मेरी बेटी छोटी थी तो उसने आके पूछा भी मुझसे एक बार कि पापा हम कौन से रिलीजन के हैं तो मैंने उसमें ये लिखा कि हम इंडियन ही हैं यार कोई रिलीजन नहीं है और होना भी नहीं चाहिए आपने पूछा कि कोई मजहब को फॉलो करना जरूरी है बिल्कुल अगर आपके पास रूल्स रेगुलेशन नहीं है आप जब स्कूल में जाएंगे आप बोलेंगे स्कूल के रूल्स को फॉलो करना जरूरी है क्या मैं एक दिन पीले कपड़े पहनूंगा एक दिन नीले कपड़े पहनूंगा एक दिन लाल नहीं रूल फॉलो करो सब लोग साथ में ए बी सी डी नहीं मैं ए सी डी बी पढ़ूंगा जेड पढ़ूंगा नहीं ए बी सी डी ई एफ जी कायदे से पढ़ो आप कोई कायदा फॉलो अब बोलेंगे रूल फॉलो करना जरूरी है मैं लेफ्ट हैंड पे नहीं चलाऊंगा राइट हैंड पे चलाऊंगा हिंदुस्तान में तो राइट हैंड ड्राइव अमेरिका में तो लेफ्ट हैंड ड्राइव ने लाल के ऊपर मतलब मैं जाऊंगा ग्रीन मतलब मैं ठहर जाऊंगा रूल नहीं फॉलो करेंगे तो कैसा जिएंगे कैसा गाड़ी चलाएंगे तो जब गाड़ी चलाने के लिए रूल फॉलो करने पड़ता है तो जिंदगी बसर करने के लिए रूल नहीं फॉलो करेंगे ये जाहिल इंसान कहेगा होशियार इंसान ने और मैं समझता हूं आप तो होशियार इंसान है गाड़ी चलाने के लिए रूल चाहिए स्कूल में जाने के लिए रूल से जिंदगी बसर करने के लिए रूल आप बोलेंगे मैं नाक में से खाऊंगा चलेगा नहीं मुंह में से खाऊ रहे तो ये हमारा खालिक आप जब बीमार होते किसके पास जाते डॉक्टर के पास जाते डॉक्टर को इल्म है इंसान के जिसम के बारे में वो खालिक और सबसे बड़ा डॉक्टर है वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है इसीलिए खालिक जो कहता है हम आपको बनाने वाला जो कहता है उसके अहकाम पे चलने से बच्चे अच्छे मुसलमान बन सकते और सबसे ज्यादा सफल मुसलमान बन सकते और इंसान बन सकते मैं पूछना चाहता हूँ आप मानते हैं खालिक में खाली का मतलब मुझे नहीं पता बनाने वाला आप एक ईश्वर में मानते एक खुदा में मानते या अनेक खुदा में मानते नहीं मैं तो सभी जगह जाता हूँ मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ लेकिन मैं किसी को मानता नहीं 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 मैं मैं, मैं मैं भी, मैं भी मैं मैं मानता भी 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 मंदिर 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 जाता हूं, मस्जिद जाता जाता मस्जिद मस्जिद है एक एक पावर जो है जो हमको रूल करती है मैं उस चीज को मानता हूँ एक पावर दो पावर नहीं ना एक पावर जो है वही तो पूछ रहा हूँ मैं एक पावर को मानता दो पावर को मानता एक ही पावर को मानता हूँ मैं भी एक पावर को मानता हूँ मंदिर भी जाता हूँ मस्जिद भी जाता हूँ लेकिन मंदिर जाके बुत परस्ती नहीं करता हूँ मूर्ति पूजा नहीं करता हूँ क्योंकि वो पावर कहती है मूर्ति पूजा मत करो मूर्ति मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे बराबर है ना तो हिंदू मजहब कहता है मूर्ति पूजा मत करो ईसाई मजहब कहता मूर्ति पूजा मत करो कुरान कहता मूर्ति पूजा मत करो एक पावर उसको पावर कहो ईश्वर कहो खुदा कहो अल्लाह कहो लेकिन एक है ना कि दो है एक ही है बिल्कुल एक पावर को मानते बिल्कुल एक ईश्वर को मानते बिल्कुल एक खुदा को मानते बिल्कुल एक अल्लाह को मानते बिल्कुल आप मानते हैं कि बुद्ध परस्ती मूर्ति पूजा गलत है गलत तो है लेकिन मैं करता हूँ हाँ यही तो बात है आप मानते हैं गलत अलहमद करते वो, वो गलत चलते आ, वो चलते आ रहे हैं बचपन से हाँ आ रहे। चलते आ मेरे परदादा भी कहते थे कि जमीन चपटी है लेकिन मैं जब स्कूल में जाता हूँ डॉक्टर बन गया बट बट हम मूर्ति की पूजा करने की वजह से मैं मानता हूँ कि मैं गॉडफियर हूँ मुझे डर है मेरे गलत काम से बचता हूँ हाँ गलत काम करते लेकिन गलत काम से बचते दोनों में टकराव है आप गलत काम से बचते हैं फिर बोलते हैं गलत काम है मैं मूर्ति पूजा करता हूं गलत काम से बचता हूँ तीनों में टकराव है मैं हिंदी में जरा कमजोर हूँ आपने कहा कि मूर्ति पूजा करना गलत है लेकिन फिर भी मैं करता हूँ और गलत काम से बचता हूँ दोनों कॉन्ट्रेडिक्टिंग है शराब पीना गलत है फिर भी पीता हूं और गलत काम करता। नहीं करता पीऊंगा तो बलात्कार करूंगा मैं, मैं नहीं पीता। हूं। मैं पीते अच्छी <laughs> बात है आपके वेद में लिखा है बाइबल में लिखा है कुरान में लिखा है तो क्यों करते बचने का है तो उस पावर उस ताकत उस अल्लाह उस खुदा उस भगवान के अहकाम पर अमल करो मूर्ति पूजा करने से क्या मिलेगा आपको आप कुरान मजीद पढ़ो कुरान मजीद मस्जिद काम है उस पावर का तो अगर आप जानते हैं कि मूर्ति पूजा गलत है तो गलत काम से क्या सही रास्ता मिल सकता है चोरी करना गलत है लेकिन मैं क्या करता हूँ चोरी करता हूं और गरीबों में बांटता हूं सही है गलत है गलत है चोरी करना गलत है आप मानते क्या चोरी करता हूं लेकिन गरीबों में बांटता हूं अरे गरीबों में बांटने का तो मेहनत करके बांटो ना चोरी करके मेहनत मत करो मेहनत करके मेहनत करो और हलाल की कमाओ और गरीबों में बांटो उसी तरीके से जो आप जानते मूर्ति की पूजा गलत है फिर क्यों करते क्योंकि आपके परदादा करते आए हैं मेरे परदादा कहते थे दुनिया चपटी है लेकिन मैं कहता हूं दुनिया दुनिया गोल है क्या चपटी है गोल आपके परदादा क्या कहते थे चपटी क्या गोल गोली कहते थे परदादा आपके बाप दादा ने परदादा गोली कहते थे कभी हजार साल पहले बिल्कुल आपके दादा का नाम क्या था पता नहीं हाँ तो आप खाली हवा में फेंक रहे हैं इंसानियत हजार साल पहले कहती थी कि दुनिया चपटी है आपके परदादा का नाम क्या मैं नाम लिखूंगा ना साइंटिस्ट बुक में आपके परदादा का नाम क्या है पता आपके परदादा क्या कहते थे दुनिया चपटी है क्या बोले मैं कुछ नहीं कह सकता इसके बारे क्योंकि मैंने सुना नहीं है <laughs> क्या कहते थे लेकिन साइंस कहती है मेरे परदादा और आपके परदादा कहते थे कि चपटी है आप मानते चपटी है नहीं क्योंकि आप तरक्की कर चुके जब तरक्की करते हैं गलत चीज को छोड़ देने का अभी परस्ती करेंगे या छोड़ देंगे? कोशिश करूंगा छोड़ने की हाँ ये बात हुई ना ये मर्दानी बात हुई ना ये अच्छी बात है कि भाई साहब मानते एक पावर में एक खुदा में एक ईश्वर में एक भगवान में परस्ती गलत है और कोशिश करेंगे इसको छोड़ने की आप मानते हैं कि मोहम्मद पैगम्बर है पता नहीं मुझे नहीं मालूम इसीलिए मैं चाहूंगा कि आप कुरान मजीद पढ़िए जी। मैं आपको कुरान मजीद का तर्जुमा दूंगा अंग्रेजी जानते तो अंग्रेजी में दूंगा हिंदी जानते हिंदी में दूंगा पढ़िए इससे आप हिदायत पाएंगे और इनशाला जो भी मुश्किल है आप मुझे पूछ सकते हमारे इधारे को लिख सकते और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे सही किताब है फिर आप एकदम अच्छे अभी आप इंसान है अच्छे इंसान है और अच्छे पी बनेंगे उस दिन का मैं इंतजार करूंगा शुक्रिया थैंक यू